Exclusive mix by DJ Hashim Mix. सुनते नबी बू जहल गया आका से उसने ये कहा तुम हो नबी बतलाओ जरा मेरी मुट्ठी में है क्या। सुनते नबी बू जहल गया आका से उसने ये कहा तुम हो नबी बतलाओ जरा मेरी मुट्ठी में है क्या। आका का फरमान हुआ और फज़ले रहमान हुआ मुट्ठी से पत्थर धुला ला इलाहा इल्लल्लाह हस्बी रब्बी जल्लल्लाह माफी कल्बी गैरुल्लाह नूर मुहम्मद सल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह हस्बी रब्बी जल्लल्लाह माफी कल्बी गैरुल्लाह नूर मुहम्मद सल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह। अपनी बहन से बोले उमर ये तो बता क्या करती थी मेरे आने से पहले क्या चुपके पढ़ती थी। अपनी बहन